जंगल के हृदय में शेरू और उसकी माँ एक झरने के किनारे शांति का एक पल साझा करते हैं। उनका बंधन प्रकृति की शांत ध्वनियों के साथ गूंजता है। शेरू की चंचल ऊर्जा जंगल की हवा में भर जाती है, क्योंकि वह अपनी माँ के साथ क्रीड़ा करता है। उनकी आनंदमय बातचीत पारिवारिक आनंद की एक ज्वलंत तस्वीर पेश करती है। जंगल की शांति भंग हो जाती है, क्योंकि एक अजीब शोर हवा को चीरता है। शेरू की माँ पर बेचैनी की छाया डालता है। उसकी इंद्रियां खतरे के प्रति तीव्र हो जाती हैं। जंगल के गहरे आलिंगन में शिकारी अपने विश्वासघाती जाल बिछाते हैं, जिससे प्रकृति का शांत संतुलन बाधित होता है। माँ के बलिदान के एक दिल दहला देने वाले क्षण में शेरू की माँ आदेश देती है, पेड़ के पीछे छिप जाओ। जैसे ही उसकी माँ बहादुरी से मंडराते खतरे को मोड़ती है, शेरू कांपता है। उसका छोटा सा शरीर प्राचीन पेड़ से बौना हो जाता है। उसके भीतर आतंक का तूफान उमड़ रहा है। अंधेरे होते जंगल में खोया और अकेला, शेरू का दिल डर से धड़क रहा है, क्योंकि उसकी माँ की अनुपस्थिति उसकी आत्मा को कचोटती है। दम घुटती खामोशी में शेरू की अपनी माँ के लिए बेताब पुकार अनसुनी गूंजती है, जो जंगल के प्राचीन उदासीन आलिंगन में समा जाती है। भूख, प्रयास और डर की ठंडक से प्रेरित होकर शेरू एक अज्ञात रास्ते पर एक खतरनाक यात्रा शुरू करता है। हर कदम उसकी धुंधली होती उम्मीद का प्रमाण है। पत्तियों की हर सरसराहट और टहनियों का हर टूटना शेरू के आतंक को बढ़ाता है, क्योंकि जंगल की अनदेखी आंखें उसकी हर हरकत पर नजर रखती हैं, जिससे उसकी बेताब खोज एक भयानक परीक्षा में बदल जाती है। चांदनी रात में जंगल के नीचे शेरू की मुलाकात एक चालाक बंदर से होती है, जिनकी मुलाकात नाचती हुई परछाइयों और सरसराहट वाली पत्तियों में ढकी हुई है। एक मौन समझ की सिम्फनी में बंदर युवा शेरू को महत्वपूर्ण जीवन रक्षा कौशल प्रदान करता है, जो उन्हें दोस्ती में बांधता है। जैसे जैसे उनका बंधन गहरा होता जाता है, बंदर शेरू के भीतर साहस और आत्मविश्वास की चिंगारी जलाता है, जिससे वह एक निडर जंगलवासी बन जाता है।